जायदा बेगम, जायदा बेगम। ठीक है, तुमको 2 सिरप लिख दिए हैं, एक प्रॉब्लम क्या है? घुटने में पीली हुई है और कमर में ज्यादा छोड़ो रोज में दर्द है, घुटने में, घुटनों में, पैर में। हाँ दोनों घुटनों में। छोड़ो बॉडी को। हल्का कीजिए, हल्का हल्का। छोड़ दिए, पाँव छोड़ दीजिए।